भूमि टाइम से मैं हूं आपके साथ हर्षिता मिश्रा और आप देख रहे हैं आवाज टीवी। चलिए करते हैं खबरों की शुरुआत। दिनांक 21 मई को आतंकवाद विरोधी दिवस मनाया जाता है, लेकिन 21 मई को शासकीय अवकाश होने के कारण 20 मई को ही आतंकवाद के विरोध में कर्मचारियों और अधिकारियों को शपथ दिलाए जाने के शासन द्वारा निर्देश जारी किए गए थे। कार्यालय जिला पंचायत में विवेक कुमार सीओ, जिला पंचायत बालाघाट द्वारा समस्त कार्यालयीन स्टाफ को शपथ दिलाई गई। इसके बाद जिला पंचायत सभा कक्ष में विवेक कुमार सीओ, जिला पंचायत द्वारा मनरेगा योजना अंतर्गत अमृत सरोवर, पुष्कर, धरोहर, श्रमिक नियोजन, अपूर्ण कार्यों की समीक्षा जैसे गोदाम निर्माण, सीएलएफ भवन निर्माण, आंगनबाड़ी भवन निर्माण, फिश यार्ड निर्माण, तालाब जीर्णोद्धार कार्य आदि की समीक्षा की और सुदूर सड़क के कार्यों की प्रगति की समीक्षा में निर्देश दिए गए कि 80% से ज्यादा व्यय हो चुके कार्यों के कार्य पूर्णता पर कार्यवार समीक्षा की गई। मनरेगा के लंबित कार्यों को 15 जून के पूर्व पूर्ण करने के लिए निर्देशित किया गया। प्रधानमंत्री आवास योजना 2021-22 के मस्टर रोल की समीक्षा की गई, जिसमें समस्त हितग्राहियों को 95 दिवस की हाजिरी दिए जाने के निर्देश दिए गए। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लक्ष्य के विरुद्ध सृजित मानव दिवस की जनपदवार और उपयंत्रीवार समीक्षा की गई, जिसमें 26 उपयंत्रियों द्वारा मई महीने का लेकर बजट लक्ष्य 100% पूर्ण किए जाने पर सीओ जिला पंचायत द्वारा प्रशंसा की गई और आगे भी इसी तरह कार्य करने की अपेक्षा की गई। कम प्रगति वाले उपयंत्रियों को 15 दिवस में लक्ष्य पूर्ण करने के निर्देश दिए गए। शासन के निर्देशानुसार 16 मई 2022 से मनरेगा अंतर्गत कार्यों में 20 श्रमिक से अधिक नियोजित श्रमिकों के लिए राष्ट्रीय मोबाइल सिस्टम मॉनिटरिंग NMMS के माध्यम से हाजिरी प्रति दिवस के लिए दिए जाने के निर्देश दिए। उक्त कार्य को प्राथमिकता से करने के लिए कहा गया। अभी की खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की खबरों के लिए देखते रहिए आवाज टीवी। अपने आसपास की खबर प्रसारित करने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर 7517560101 पर संपर्क करें। वेब पोर्टल jbtawaz.com लॉगिन करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।